दोस्तों, यह मुर्गी गलती से मधुमक्खी के छत्ते से मधुमक्खियों का रस पी लेती है। मधुमक्खियां गुस्सा होकर मुर्गी पर हमला कर देती हैं। मुर्गी का शरीर मधुमक्खी के छत्ते जैसा होने लगता। मुर्गी बेचारे दर्द से रोते हुए भागने लगती है। तभी मुर्गी दादाजी के पास पहुंच जाती है और दादाजी मुर्गी को दर्द में देखकर तुरंत रेस्क्यू टीम को फोन कर देते हैं। रेस्क्यू टीम तुरंत आ जाती है और मुर्गी के ऊपर पानी की तेज धारा से सारी मधुमक्खियों को भगा देती। मुर्गी धीरे धीरे ठीक होने लगती। तभी मुर्गी फुट फुट कर रोने लगती। फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।